सबसे पहले ये वीडियो देखो। एक छोटा गरीब डॉगी था। उसके पास सिर्फ एक स्पाइडरमैन का खिलौना था। वो रोज उसी से खेलता और खुश रहता। एक दिन दो अमीर डॉगी अपनी गाड़ी में आए। उन्होंने छोटू को देखा और हंसते हुए बोले, अभी तक खिलौनों से खेल रहा है? छोटू उदास हो गया, लेकिन उसी पल उसने ठान लिया, मैं भी एक दिन ऐसी ही गाड़ी खरीदूंगा। उसने अपने खिलौने बेच दिए, बाजार में जाकर बत्तख के बच्चे और आम बेचने लगा। हर दिन मेहनत करता गया। धीरे धीरे उसने बहुत पैसे जमा कर लिए। फिर एक दिन वो गाड़ी के शोरूम पहुंचा और अपनी पसंद की गाड़ी खरीद ली। अब वही छोटा डॉगी गाड़ी चला रहा था और अमीर डॉगी उसे देखकर दंग रह गए। सीख, मेहनत करने वालों का सपना कभी अधूरा नहीं रहता। इस छोटे डॉगी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।